हेलो एंड वेलकम टू न्यूज़ क्लिक। नमस्कार, मैं परंजॉय गुहा ठाकुरता हूँ। आज की चर्चा का विषय है निर्वाचन आयोग चुनाव के पहले एक समिति गठन किया था और ये समिति ने उनको बहुत सारे सलाह दिया कि इस तरीका से झूठा खबर फेक न्यूज़ चुनाव को पहले कैसे आप रोक सकते हैं, कैसे बंद कर सकते हैं, इसके ऊपर एक पाबंदी लगा सकते हैं। मगर निर्वाचन आयोग अपनी समिति का जो सलाह था वो माना नहीं। द क्वेश्चन इज व्हाई वॉज देयर अ प्रोलिफरेशन ऑफ फेक न्यूज ऑनलाइन बिफोर द इलेक्शंस विद द इलेक्शन कमीशन नॉट वेकिंग अप टू व्हाट वाज गोइंग टू हैपन अंटिल इट वाज टू लेट। टू डिस्कस दिस टॉपिक आई एम वेरी हैप्पी टू वेलकम टू द स्टूडियो ऑफ न्यूज क्लिक पैमेला फिलिपोस। फिलिपोस इज अ वेरी सीनियर जर्नलिस्ट एंड I should say a very active journalist, collectively the readers editor of The Wire. That's right. And my old friend Vipul Mudgal, Common Cause ke chief executive hai, varishth patrakar bhi hai. Pamela, here was the election commission in January 2018. It sets up a committee comprising its own officials, representatives of the other ministries, representatives of these social media organizations, these self-regulatory organizations, puts together this report, which lays out a list of things to do. The report is presented in a year later, January 2019. The EC seems to have just turned a blind eye to the recommendations of its own committee. And this report is not made public until very, very recently. There were applications under the Right to Information Act to make it public. Nothing happened. And then after the elections, it becomes public. So why was the election, I mean, why were the election commission so reluctant or apparently reluctant to accept the recommendations of its own committee on how to curb fake news online? Because it only wanted to be seen to be reforming the system. It had no real interest in reforming the system. And we saw the impact of that during the elections. We saw how often fake news got into public discourse. For instance, you cite that in your book, this person, Om Prakash Sharma. There have been a number of reports, yes. And what's very interesting is that the few cases that the EC actually cited of fake news involved its own functioning. They made a big fuss about the EVM issue, because EVMs became an issue during the elections and they presented it to the public as fake news. They said this is the fake news that they came to their attention. So they were very selective in what they tried exactly to control and what meanwhile, they did not. Meanwhile, things like Pragya, Sadhvi Pragya's, someone said, the case no longer holds, which is not true. And that was fake news and it got a lot of purchase in the public space. And there are lots of other instances like that, Priyanka's supposed to be tutoring the children in Amethi, and Aditya Nath put out that tweet or whatever saying that she is coaching them to, they're talking nasty about, yeah. Priyanka Gandhi. Yeah. Priyanka Gandhi, yeah. So, these are just instances of how the ECI preferred to turn a blind eye to what was happening in front of its nose. And instead, in the name of fighting fake news, focused its attention almost completely on the EVM issue, which they said was, of course, fake news. Vipul, ये हमारे निर्वाचन आयोग, ये जो झूठा खबर, जो गलत खबर, जो आज WhatsApp में लोग फैला रहे हैं, हमारे देश में 90 करोड़ मतदाता है, और 30 करोड़ से ज़्यादा लोग आज WhatsApp का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये व्हाट्सएप का माध्यम से जिस तरह से गलत खबर, झूठा खबर, कोई राजनीतिक प्रोपेगेंडा, इसका वितरण इस चुनाव में जैसे हम लोग देखा पहले कभी नहीं देखा, और निर्वाचन आयोग जैसे पैमेला अभी अभी कहा एकदम खामोश। नहीं, आपने ठीक कहा, 50 करोड़ लोग हैं, उस 50 करोड़ में से 10-20 लोग जो हैं जो फैक्ट्रियाँ चला रहे हैं फेक न्यूज़ की, बाकी 49 करोड़ और बाकी 90 लाख लोग जो हैं वो भलाई की सप्लाई कर रहे हैं। उनका काम है सुबह सुबह उठ के देखना
और अगर उनको खबर ठीक ठाक लगी तो वो आगे भेज देना। उनको नहीं पता, उनको तो लग रहा है कि मैं अपने फ्रेंड्स के नेटवर्क में कर रहा हूँ, स्कूल फ्रेंड्स के नेटवर्क में कर रहा हूँ, अपने परिवार के नेटवर्क में कर रहा हूँ, अपने दोस्तों के बीच में नेटवर्क में कर रहा हूँ। तो आप देखिए कि ये फेक न्यूज़ का एक इकोसिस्टम है, और ये इकोसिस्टम जैसे पर्यावरण होता है कि नीचे से पानी ऊपर जाता है फिर बादल बन के नीचे आता है, ऐसे ये एक पूरा इकोसिस्टम बना हुआ है फेक न्यूज़ का। और इस इकोसिस्टम में कुछ लोग झूठी खबरें फैलाते हैं। आप परंजय पहले लिख चुके हैं पेड न्यूज़ के बारे में, आपसे ज़्यादा कोई नहीं जानता कि पेड न्यूज़ का भी एक इकोसिस्टम बना था। और उसके बाद हमने देखा हेट स्पीच, कि इलेक्शन जीतने के लिए खाली पैसा ज़रूरी नहीं है, आपको फीलिंग्स का, आपको जो कहते हैं कि सेंटीमेंट्स का इस्तेमाल करना है, तो उसके लोगों को नाराज करना है, गुस्से में आप नफरत फैलानी है जिससे कि इलेक्शन आप जीत सकें। तो फेक न्यूज़ उसी की एक कड़ी का हिस्सा है। पहले पेड न्यूज़ आया तब भी हमारा इलेक्शन कमीशन ने हाथ खड़े कर दिए कि हम ज़्यादा कुछ नहीं कर पाएंगे। हेट स्पीच में तो वो कहते हैं कोर्ट का मामला है, सीधे कोर्ट में जाओ, हमारे पास कुछ नहीं है। अब बचा फेक न्यूज़, तो फेक न्यूज़ में भी उनका यही कहना है। इलेक्शन कमीशन का मेरा मानना है, सबसे पहले तो पहली फुर्सत में शुभ काम ये किया जाए कि इलेक्शन कमीशन के जो अपने अपॉइंटमेंट हैं कमिश्नर्स के, वो एक बड़ी जो कहते हैं ब्रॉड बेस्ड एजेंसी जिसमें कि विपक्षी दल के नेता भी शामिल हो, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया शामिल हो, वो उस तरह से कराया जाए। और आपने देखे इस बार लवासा जी ने जो डिसेंटिंग वॉइस था, जो मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट, जो आचार, जो जिस तरह से जो मॉडल कोड का इस्तेमाल किया, इसके बारे में जब उन्होंने कहा, उसका राय भी इन्होंने लिखित रूप में उसमें नहीं रिकॉर्ड भी नहीं है। उसमें हम देख रहे हैं कि ये जो इंस्टीट्यूशन आफ्टर इंस्टीट्यूशन, तो एक जो है ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी का एक माहौल पूरे देश में बने, हर संस्था में आए, और फिर उसके साथ में इलेक्शन कमीशन में भी आएगा। मुझे लगता है कि सारे संवैधानिक अपॉइंटमेंट्स, इसी परंजय, एवरीथिंग इज कनेक्टेड टू एवरीथिंग एल्स, ऑल कॉन्स्टिट्यूशनल अपॉइंटमेंट्स हैव टू बी डन टू अ ब्रॉड बेस्ड पैनल, transparent way. You have seen the way Lokpal has been appointed. You know, we are happy that it's been appointed, but look, there is a problem in which all politicians want all appointments to be done their way. Whether it be members of the Election Commission of India, including or the Controller and Auditor General of India, and so on and so forth. And we know what's happened to the RTI as well, no? Pamela, one of the points made in this report of the Election Commission was that there's a particular provision, Section 126 of the Representation of People Act 1951, which says that there, before elections take place in a particular area, there should be a 48-hour curfew period, yeah, silence period, call it what you like. This has curiously not been made applicable to the print medium. It's applicable for the television medium, to radio, but not to the print medium, yes, and also to the social media. Yes. Now, successive committee reports, including that of the Law Commission of Report, is that this about time you plug this loophole. Interestingly, what this report shows you, that all parties were in favor of amending this particular provision in the law, except the Bharatiya Janata Party. Yes. And that is very curious, because you see the Bharatiya Janata Party has a vested interest in allowing print media to actually write during this period in support of them. And we know, for instance, let's look at how the Akshay Kumar interview with the Prime Minister was used. It took place, it was a soft interview, and they talked about mangoes among other things. But the interesting thing was, it happened at the height of election activity, you know, and including the silent period of some phases of elections, you know. So it meant that that particular interview, which was relayed over and over and over again, was used to actually promote the BJP and its top, personnel in this fashion. It was actually an amazing instance of how people in power could actually control the media discourse during election. People, इस विषय के बारे में आप कुछ कहिए, क्योंकि सब लोग आश्चर्य हो गए। और इंटरेस्टिंगली, ये भारतीय जनता पार्टी ये विरोध करने के बावजूद भी ये समिति बोला नहीं, कानून को बदलना चाहिए। मगर ये तो सिर्फ समिति है, कानून बदलने का काम पार्लियामेंट का है। अगर हमारे
संसद ये कानून नहीं बदलेंगे। तो ये बहुत ही अद्भुत चीज़ है कि आप टेलीविज़न मीडिया में चुनाव के 48 घंटा पहले आप सारे प्रचार बंद कर देते हैं, टीवी में बंद कर देते हैं, रेडियो में बंद करते हैं, मगर जो अखबार है उसके ऊपर कोई आपका नियंत्रण नहीं है, सोशल मीडिया के ऊपर आप कुछ पाबंदी नहीं लगाएंगे? नहीं, वो लगानी चाहिए पहले। उसमें मुझे लगता है कि ये पार्टीज़ के हाथ में होना ही नहीं चाहिए, ये इलेक्शन कमीशन और कोर्ट्स के हाथ में होना चाहिए। देखिए, पहले जैसे कि हमने मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट है, उसको मॉरल कोड कहना चाहिए क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा उनके हाथ में ताकत नहीं है, लेकिन फिर भी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट और इलेक्शन कमीशन की जो अपनी पावर्स हैं कि उनका काम है, उनकी एक बहुत बड़ी पावर ये है कि निष्पक्ष, फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराना उनका दायित्व है ना। तो उनकी जो ये पावर है इसके अंतर्गत वो चाहें तो बड़े बड़े कदम भी उठा सकते हैं, जैसे कि उन्होंने बीच में MCMC बनाई कि जो मीडिया सर्टिफिकेशन एंड मॉनिटरिंग कमेटी हर एक डिस्ट्रिक्ट में, कि आप ये जांच करेंगे कि झूठी न्यूज़ या फेक न्यूज़ तो नहीं बन रही। तो इलेक्शन कमीशन के पास काफ़ी ताकत है, लेकिन पॉलिटिकल पार्टी कभी नहीं चाहेगी। देखिए, बिहार के इलेक्शन में इस्तेमाल हुआ इसका, जहाँ पे गाय का इस्तेमाल किया गया कुछ इश्तहार देने के लिए पहले, इस बार भी लगातार हुआ। और ये मत भूलिए कि जिस जगह इलेक्शन हो रहा है वहाँ तो बंद है प्रचार, लेकिन बहुत बड़े बड़े महानुभाव, देश के प्रधानमंत्री और देश के तमाम दूसरे मंत्री लोग, वो दूसरी कंस्टिट्यूएंसीज में जहाँ इलेक्शन अगले फेज़ में होने वाला है वहाँ पे जाके भाषण देते हैं, और उन जगहों पे जहाँ पे इलेक्शन चल रहा है वहाँ सुना जाता है। बल्कि इलेक्शन के बीचों बीच प्रधानमंत्री जब वोट देने के लिए गए दूसरी जगह पे, तो जहाँ पे इलेक्शंस हो रहे हैं उसके ऊपर इसका असर पड़ता है, इन सब चीज़ों का। तो ये इस सबको ध्यान देना चाहिए। मुझे लगता है सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को इन्वॉल्व कीजिए, इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर पहल करे, लेकिन वो तभी पहल करेगा जब एक तो पारदर्शिता का, जवाबदेही का माहौल देश में बनेगा, और दूसरा ये कि ये पॉलिटिकल पार्टीज से ऊपर उठ के इलेक्शन कमीशन के अपॉइंटमेंट्स होंगे। ओके, मैं इसमें दो बातें और छोटी छोटी कह दूं। एक ये कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की भी अपनी बहुत बड़ी जिम्मेदारियां हैं जिनसे वो लगातार पीछे हट रहे हैं। पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो डिस्क्लोजर करने हैं, फेक न्यूज़ के बारे में भी डिस्क्लोजर करने हैं, अपने सोशल मीडिया के हैंडल्स डिस्क्लोजर करने हैं, अपने जो वॉलंटियर्स हैं वो डिस्क्लोज करने हैं, इस तरह की बहुत सारी उनको जानकारियां ज़रूरी हैं देनी। और ये हम जो नागरिक समाज के लोग हैं, हमको राजनीतिक दल के ऊपर दबाव डालना चाहिए और इलेक्शन कमीशन को मॉनिटर करना चाहिए, जो इलेक्शन कमीशन नहीं कर रहा। अच्छा, मैं आई वांट टू आस्क यू समवॉट डिफरेंट क्वेश्चन। One of the points made in this report of the committee headed by Mr. Sinha, he was his exact name, I'll correct it, it's Mr. Umesh Sinha, who was Senior Deputy Election Commissioner. It included 8 other officials of the Election Commission of India, together with nominated members from various ministries like the Information and Broadcasting Ministry, the Ministry of Electronics and Information Technology, besides representatives of the Press Council of India, the News Broadcasters Association, etc. etc. Now, one of the points was that one of the critical differences between other media and the online media is what we describe as intermediary rules. Right. That these digital platforms, whether it be Facebook, Google, Twitter, whatever, they act as intermediaries. They disseminate content, and so long as they are sticking to the law and they pull down content which is legally questionable, objectionable, court order, complaint based on within the stipulated time frame, everything is fine. Now, this rule, there's a contention about it and how it needs to be changed. And we have on one side Reliance Jio, ShareChat, Hike, Ola, Make My Trip. On the other hand, you have the international organizations like the Global Network Initiative, Internet Democracy Project, that should you amend these intermediary guidelines? Because there was a huge hue and cry in December on what to be done. What should it be mandatory for online platforms to proactively seek out unlawful content and break what WhatsApp is saying, end-to-end encryption, and to enable law enforcement? And I must say, the
Electronics and Information Technology Minister, and who's the Law Minister, Ravi Shankar Prasad, he's saying, and this is what I'll quote him when he said in the Rajya Sabha in July 2018, rising incidents of violence and lynching in the country due to misuse of social media platforms necessitates, according to him, a change in how online intermediaries are governed and how they can ensure that there has to be adequate action, prompt action. Otherwise, he even threatened them that the law of abetment could also apply to them. Your views, yes. Paranjoy, this is a very delicate balance because there are serious issues of freedom of expression here. And we know that the social media is a very important platform. We know that because of the hue and cry raised at that point, WhatsApp, in fact, limited the number of forwards. Five. But there are ways in which you circumvent that also. There are ways. And Mr. Amit Shah has shown the way also. Yeah. So I'm saying that, it's the bad faith of the government, I would say at that point, to actually pretend that it is media that is causing vigilantism on the streets, when actually it is their own people working, to create fear factor. And also, that, if I may just add, we believe that these people are quite responsible because they say in very good language, they have kind of people who can really speak. And they tell you, no, we are very responsible, we want to do everything. But it must be understood that virality is a business model for them. Yeah. And they want whatever it is. अब कुछ कुछ असलील चीज देखिए किसी का हत्या हो रहा है जैसे राजसमंद में हुई थी और क्या हमारा ऐसे जमाना आ गया कि आप वीडियो खींच रहे हैं एक दूसरे को मार डाल रहे हैं और फिर आप उसका वितरण कर रहे हैं और एक तरह से आप गर्वित है कि हम ये ऐसे वितरण कर और आप देखिए ये पिछले दो तीन साल में 30-35 ऐसे लिंचिंग्स का घटना के पीछे एक कहीं ना कहीं एक व्हाट्सएप मैसेज और इसमें जो है सोशल मीडिया को देखिए मैं मुझे अब ऐसा लगता है कि हम लोग जो है जो हम अपनी टर्मिनोलॉजी यूज़ कर रहे हैं मैं आपके शब्दों को ध्यान से सुन रहा था ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म तो लगता है कि बड़ा ही इनोक्वस बड़ा ही जैसे कि मासूम सा शब्द लगता है ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म नहीं है ये बहुत बड़ी मीडिया कंपनीज है ये देश की सबसे बड़ी मीडिया कंपनी से भी बड़ी मीडिया कंपनी ये विश्व का ये बहुराष्ट्रीय संस्थाएं इनके लिए जो सही शब्द है वो है डिजिटल मोनोपोलीज ये डिजिटल मोनोपोलीज है और ये बात ठीक है कि अभी हमारा राइट विंग चल रहा है कल को अगर टेररिस्ट का भी जमाना आ जाए तो ये टेररिस्ट के साथ चले जाएंगे ये किसी के भी साथ भी जाने को तैयार है इनका धर्म सिर्फ पैसा है और ये कंट्रोल करते हैं और हम देख रहे हैं कि ये चीज़ पूरी दुनिया में चल रही है और इसके ऊपर जो कंट्रोल आएगा वो दो तरह से आएगा एक तो ये बात सही है कि जैसे जर्मनी ने अपने देश में किया या कई और देशों में फ्रांस ने शुरुआत की सिंगापुर ने शुरुआत की इस तरह की शुरुआत हो कि आप अपने कानून ऐसे बनाएं कि अगर आपकी वजह से मेरे देश में लोगों की हत्या होती है तो मैं आपको रहने नहीं दूंगा आपकी भी जिम्मेदारी बनेगी वो आपको पूरी करनी पड़ेगी दूसरी बात यह कि अगर मेरे देश का इलेक्शन आपकी वजह से प्रभावित हो रहा है तो उसमें आपकी भी जिम्मेदारी बनती है तो हम इन लोगों को ये छोड़ देते हैं कि भाई ये देखिए कोशिश कर रहे हैं इन्होंने कहा हम जैसे गूगल ने कहा कि हम या फेसबुक ने कहा कि हम जनवरी से 2019 से एक नया वो लाएंगे जिसमें कि पॉलिटिकल पार्टी ने जो पोस्ट किया है उसका पैसा बताएंगे किसने दिया जिसमें कि आप ये निर्धारित कर सकते हैं कि कितना पैसा किस कैंडिडेट ने खर्च किया तो देखिए ये शक्तिशाली के साथ है जो पैसा दे सकता है जिसकी डीप पॉकेट्स है उसके साथ है तो इनके ऊपर कंट्रोल करना मुझे लगता है कि पूरे इंटरनेशनल समुदाय का और दुनिया की सारी गवर्नमेंट्स का रोल है सारे सिटीजन्स को एक होना पड़ेगा आखिरी सवाल पैमेला आपसे What this report clearly shows that it was an industry association, IAMAI, the Internet That's and right. Mobile Association That's of India. Right. They put out a set of it and these were sort of almost blindly accepted. Yes. And even after the Model Code of Conduct had come into force, the Election Commission put out a set of so-called voluntary code of ethics. Yeah. Yeah. And as senior civil servants, people like Vipul and others pointed out, this was farcical because at the end of it, It showed that you were not really interested. And you were not applying your mind. That's right, in curbing this phenomenon. Yeah,
So what is the way forward now? Yes. That's when I talk of that delicate balance. We need to protect common people's right to expression. At the same time, we need to understand how these big platforms, I'm sorry to use the term platforms, but how they function, because you're right, they are not platforms, they are media companies. But they're monopolies. Yeah, right? They're monopolies. And so the thing is, how do we come to that modus vivendi? This is the challenge before us. And I think we should be careful, because I wouldn't go completely with the narrative of the government, because we know that the government has its own games to play, especially the BJP government, because the BJP government is one of the governments that is most savvy in terms of using the media. और आज सार्वजनिक मंच में भी आ गया किस तरह से सिर्फ आज हमारे अमित शाह जी और उसके साथ जो संस्थाएं जैसे एसोसिएशन ऑफ बिलियन माइंड्स किस तरह से सोशल मीडिया का उपयोग कर रहे हैं. विपुल, ये एक जो संतुलन लाने का बात पैमेला कह रहे हैं कि एक साइड आपका अभिव्यक्ति का स्वतंत्रता है जो हर नागरिक का एक मौलिक अधिकार है, और साथ साथ किस तरह से ये बड़े बड़े बहुराष्ट्रीय संस्थाएं हैं जो डिजिटल मोनोपोलीज है, इसको ये जिस तरह से इसका दुरुपयोग हो रहा है जिसके पास पैसा है क्योंकि उन लोग मुनाफा बनाने के लिए आए हैं, इसके ऊपर एक संतुलन लाना ये बहुत बड़ा चुनौती है. चुनौती इसमें सबसे बड़ी ये है परंजय जी, मैं पैमला जी के साथ पूरी तरह सहमत हूँ कि हमें देखना है कि हमारे देश में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन अगर इससे प्रभावित हो रही है तो हमें उसे बचाना है. आपकी बिजनेस को हम बाद में देखेंगे, पहले अपने देश का फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन देखेंगे. देखिए, जो सबसे बड़ा खतरा इसमें है वो है हमारा फेक न्यूज़ का भी हम इस्तेमाल करते हैं और फेक न्यूज़ के हम कैरियर भी बन जाते हैं बिना चाहे हुए, और साथ साथ हमारा सारा डेटा कैम्ब्रिज एनालिटिका ने हमें दिखाया ये जो विदेश में हुआ और दूसरे देशों में फेसबुक से लोगों का सारा डेटा जमा करके और उनकी उसको इस तरह से हार्वेस्ट किया गया कि उसको आपके ही खिलाफ इलेक्शन जीतने के लिए इस्तेमाल किया गया. हमने देखा कि सरकार ने जो डेटा नागरिकों का जमा किया वो डेटा सारा एक पॉलिटिकल पार्टी के पास चला गया और उसका इस्तेमाल गलत इस्तेमाल हुआ चुनाव में. तो ये जैसे जैसे हम सचेत हो रहे हैं उधर टेक्नोलॉजी की वजह से नई नई चुनौतियाँ पैदा हो रही हैं, तो हमें इसके लिए तैयार होना पड़ेगा. पहली चीज़ कोई ऐसी बड़ी एजेंसी बनानी पड़ेगी जो इसके ऊपर नजर रखे. और दूसरी बात, जियो मॉडल of data extraction should also be factored in. And because there needs to be regulation. Yes, because in a sense, the government and GEO have almost come together on a common platform. And in terms of data aggregation, these are the two bodies that are completely in sync with each other. All right. Thank you so much, Pamela, for coming here to the studio of NewsClick, giving us your views. धन्यवाद विपुल जी. और हमारा दर्शक को हम यही बताने चाहते हैं कि हमारे सामने बहुत बड़ा चुनौती है. जिस तरह से हमारे बड़े बड़े कंपनीज हैं, बड़े बड़े कंपनी जैसे रिलायंस जियो है और हमारे सरकारी संस्थाओं है, इनके ऊपर कैसे हम दबाव ला सकते हैं कि हमारे सामने जिस तरह से सोशल मीडिया का दुरुपयोग हो रहा है, चुनाव का पहले और चुनाव के समय किस तरह से दुरुपयोग है, इसके ऊपर कैसे हम रोक सकते हैं, कैसे पाबंदी लगा सकते हैं. धन्यवाद. थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस ऑन दिस प्रोग्राम. कीप वॉचिंग न्यूज़ क्लिक.